अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ सलमान फिरोज़। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। और आज हमारे पास जो पेशेंट है, आपका नाम क्या जी? मोहम्मद अहमद। आपकी एज क्या है? 10 साल। 10 साल। ये 10 साल के हैं जी। ये आपको कोई मसला तो नहीं है? नहीं, मुझे कोई मसला नहीं है। अच्छा जी, इनको कोई मसला नहीं है, बिल्कुल ठीक ठाक है, लेकिन थोड़े से हाइपर एक्टिव बच्चे हैं, तो इनके वालिद साहब बहुत कॉन्शियस हैं। वो इनको मंथ में एक दफ़ा हमारे पास रेगुलर चेकअप के लिए, एडजस्टमेंट के लिए लेकर आते हैं। तो आज ज़रा मोहम्मद अहमद साहब को ज़रा एडजस्ट करते हैं और ज़रा आपको इनका सेशन दिखाते हैं। स्टार्ट करें जी। यस। इस टाइम राइट लेग हमारी शॉर्ट है और यहाँ आके इक्वल हो जाती है, ऐसे शॉर्ट है। ठीक है। अच्छा जी, सैक्रम थोड़ा सा चेक करते हैं। बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला, हिलना नहीं है। ऐसे ही है। टांगे ढीली। नहीं, हमारा तरीका का थोड़ा डिफरेंट है। चलो बाजू नीचे। अच्छा, मैं इस जगह हल्का सा वेट डालूंगा, ठीक है? टिक की आवाज़ आएगी, दर्द नहीं होनी चाहिए। सांस बाहर, अगर वो है तो वो लेकर आए, नहीं तो बस। जरूरत होती तो बता। फिर सांस बाहर, सांस बाहर। कहाँ से बात कर रही हो? और सी है। अल्लाह, ये ना लास्ट। ये ढीला, यूनिवर्सिटी का एजुकेशन है। ये हमारे ढीला। करीब है। दूसरा ये है, ये बाजू नीचे रखना है। मैं इस नंबर पे आपको मैसेज कर देता हूँ, उसका लोकेशन और एड्रेस होगा। लास्ट लास्ट लास्ट। सप्लाई चेन वाला मामला है। सीधा लेटेंगे। ये पे जा रहे हैं कि जो 1 करोड़ रुपया हमारे पास मौजूद है, 1 करोड़ रुपया हमने कैसे एग्जीक्यूट करना है। ढीला, बिल्कुल अल्लाह, ठीक है, क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है बिल्कुल ढीला, इसमें? चला आप लोगों ढीला, का मशवरा या इनपुट बिल्कुल ढीला, ठीक है। देखो वो तो हम ऑनलाइन मीटिंग भी कर सकते हैं, सारे बैठ के ना ऑनलाइन, वो तो फाइनल। अच्छा जी, लेफ्ट लेग में हमने बस ढीला, सांस बाहर, सांस बाहर करके बिल्कुल ढीला, उस तरफ। तो सारा कुछ उन्होंने भेजी होगा। सांस बाहर कर दे। मैं तो सही है, दोबारा उसके बाद दोबारा देखेंगे। अपना नहीं करना बात, जोड़े जोड़े जोड़े, ताकत से, ताकत से। आपके पास डिजाइन मौजूद है, नहीं जोड़ा। आपने ये देखना है कि पहले कौन सी चीज है। आपने पैसों को नहीं देखना, आपने ये देखना है कि हाँ जी, बस आप उसको थोड़ा सा प्लान कर लें, वो फिर मुझे बताइएगा, फिर इसमें कर देते हैं। दूसरी तरफ इंतजार। चेहरा सीधा। शुक्रिया। जी जनाब।